हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज नीलम। सो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसी रेमेडीज के बारे में जो कि हम यूज कर सकते हैं बच्चे को जब कोल्ड एंड कफ हो जाता है। क्योंकि हम जानते हैं जो 1 साल से कम के बच्चे होते हैं उनका इम्यून सिस्टम इतना ज्यादा वीक होता है कि उनको ऐसे चुटकियों में ही सर्दी एंड जुकाम हो जाता है। तो हमें बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत होती है। और तो उसके लिए कुछ ऐसी होम रेमेडीज हैं जो आप अपने बच्चे के साथ यूज करेंगे तो बहुत अच्छे इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलेंगे। बट स्टेज होती है कोल्ड एंड कफ की, तभी आप इनको यूज करिए और आपको एकदम चमत्कार की तरह दिखेगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट और जो सबसे पहली चीज है वो है ब्रेस्ट फीड। आपको कभी भी लग रहा है आपके बच्चे को कोल्ड एंड कफ या फीवर है तो आपको ये नहीं सोचना है कि इस टाइम पे नहीं पिलाना चाहिए। आप बिल्कुल उसको फीड कराइए, एक्सक्लूसिवली फीड कराइए। बिकॉज मदर मिल्क ही एक ऐसी चीज है जो बच्चे को एंटीबॉडीज प्रोवाइड कराती है। लाइक मदर मिल्क में कुछ ऐसे एंटीबॉडीज होते हैं जो कि वायरसेस से फाइट करते हैं और बच्चे को उससे बचाते हैं। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरी चीज हम ये कर सकते हैं कि जैसे ही हमें लग रहा है बच्चे को कोल्ड एंड कफ होने वाला है, हम उसे स्टीम दे सकते हैं। स्टीम बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती है। जैसे ही मतलब बच्चे को बहुत रिलीफ मिलता है तो एक स्टीम भी आप दे सकते हैं। तीसरी चीज आप ये कर सकते हैं कि बच्चे की सिकाई कर सकते हैं। एक मसलिन क्लॉथ लीजिए, उसको प्रेस से थोड़ा सा गर्म कीजिए, थोड़ा ही कीजिएगा, बहुत ज्यादा गर्म मत कीजिए। और हल्के हल्के हाथों से बच्चे की चेस्ट पे, बच्चे की नोज पे और उसके बैक पे उसके लगा सकते हैं और उससे भी बच्चे को रिलीफ मिलेगा। बच्चे की नाक बहुत ज्यादा स्टफी हो गई है, उसको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, वो फीड भी नहीं कर पा रहा है, तो आप सलाइन ड्रॉप्स यूज कर सकते हैं। दिन में 2 से 3 बार बच्चे की जो है सलाइन ड्रॉप्स आप डाल दीजिए फीड कराने से पहले और बच्चे को बहुत रिलीफ मिलेगा। और जो मीन्स मसाज इस टाइम पे बहुत अच्छा काम करती है। आप मसाज दे सकते हैं और इसके भी कई तरीके हैं। पहला तो आप मसाज को ऑयल के साथ, आप ऑयल को गार्लिक के साथ यूज कर सकते हैं। देखिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा ऑयल लीजिए एंड इसमें 2 से 3 गार्लिक डालिए और उसको बॉईल कर लीजिए, एकदम बढ़िया गरम कर लीजिए। गार्लिक जो है जलना नहीं चाहिए, सुनहरा होना चाहिए। और उसके बाद जब वो तेल जो है हल्का ठंडा हो जाएगा, मीन्स गुनगुना रहेगा, उससे ही आप मालिश करिए। मालिश के लिए आपको पहले बच्चे की चेस्ट पे करना है, फिर उसके बैक पे करना है, पाम पे करना है, उसके फिंगर्स, ये जो नेल्स हैं इन पे बहुत ज्यादा जरूरी है, इन पे लगाना है एंड उसके फुट पे करना है। और उसके बाद उसको अच्छे से कपड़े पहना के अंदर ही रखिए, मतलब एयर के एक्सपोजर में नहीं आना चाहिए। एटलीस्ट 30 मिनट्स तो आप उसे अंदर ही रखिए, उससे भी उसको बहुत आराम मिलेगा। दूसरी मसाज आप कर सकते हैं मस्टर्ड ऑयल के साथ। आप रॉक सॉल्ट, सेंधा नमक यूज कर सकते हैं। उसमें आपको क्या करना है, तेल लीजिए, उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाइए और वो गुनगुना ही तेल होना चाहिए और उससे बच्चे की मालिश करिए। सेम प्रोसीजर वही, चेस्ट पे, फिर बैक पे, पाम पे, फुट पे, उसके नेल्स पे, उससे भी बच्चे को बहुत रिलीफ मिलता है। तो ये मसाज एक बेस्ट ऑप्शन रहता है जब भी बच्चे को कोल्ड एंड कफ होता है और बहुत अच्छा रिजल्ट्स मिलते हैं, मतलब बच्चे को बहुत जल्दी ही आराम मिलता है। तो आप ये भी कर सकते हैं। आप अजवाइन की और लहसुन की पोटली बना के बच्चे के बगल में रख सकते हैं, क्योंकि दोनों में ही एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होती हैं और ये वन ऑफ द बेस्ट हर्बल रेमेडी है बच्चे के लिए जब कोल्ड एंड कफ होता है। देखिए आपको करना क्या, पोटली बनाने के लिए 2 से 3 जो है गार्लिक की क्लोव्स लीजिए, उनको अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लीजिए। उसके बाद 1 स्पून अजवाइन लीजिए, उसको भी ड्राई रोस्ट करिए। एंड देन उसके बाद आपको क्या करना है, उसको जब वो ठंडा हो जाएगा एक पोटली में बांधिए एंड जहां भी बच्चा सो रहा है उससे थोड़ी दूर पे उसको रख दीजिए। तो जो भी स्मोक निकलेगी उस पोटली से वो बच्चे को बहुत रिलीफ देगी। एंड आप ऐसा भी कर सकते हैं, उसी पोटली को बच्चे के पैर पे रब कर सकते हैं, बच्चे को बहुत बहुत आराम मिलेगा। एंड इसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं कि कुछ मेथी लीजिए, 1 स्पून मेथी लीजिए और उसको 1 कप पानी में बॉईल करिए। एंड जब तक पानी का कलर चेंज नहीं हो जाता है, मीन्स ट्रांसपेरेंट से जो थोड़ा येलोइश कलर नहीं हो जाता है, तब तक आप उसको बॉईल होने दीजिए। एंड जब वो ठंडा हो जाएगा तो आप उसको बच्चे के नेल्स पे लगा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं, उससे भी बच्चे को बहुत रिलीफ मिलता है। एंड आई होप आपको ये मेरी होम रेमेडीज पसंद आई होंगी, हेल्पफुल रहेंगी आपके लिए। एंड देन प्लीज, अगर हेल्पफुल लगे देन प्लीज डू हिट द लाइक बटन, शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय, टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।